हेलो दोस्तों, नमस्कार। हम बात करेंगे दमा सांस के रोगियों के लिए एकदम रामबाण परमानेंट इलाज में आपको बताऊंगा। जो अगर आप 8-10 दिन प्रयोग करेंगे, जिसमें ही आपका दमा श्वास से संबंधित जो भी तकलीफ़ है वो एकदम ठीक हो जाएगी। आप देखेंगे चमत्कार बहुत ही कारगर है। और अगर आपकी सांस फूलती है थोड़े चलने में, उठने में, बैठने में, और श्वास से संबंधित परेशानी है, तो आप इसका प्रयोग करके लाभ उठा सकते हैं। मैं ऐसी औषधि के बारे में जानकारी दूंगा जो आपके घरों के आसपास ही उपलब्ध है और हर क्षेत्र में, हर जगह आपको बड़ी आसानी से मिल जाती है। और हर मेडिकल स्टोर पे, हर दुकान पे भी आप ले सकते हैं। ये बहुत ही चमत्कारी है। कई बीमारियों में इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, वह कौन सी दवा है हम जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और ये कई बीमारियों में इसको उपयोग में लाया गया है। बहुत ही कारगर दवा है और इसका पौधा हर जगह मिल जाता है। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं एक दिव्य जड़ी बूटी, एक दिव्य पेड़ के बारे में। उसका नाम है अरंडी का पेड़। अरंडी का पेड़ कई बीमारियों में काम आता है। सांस दमा के लिए इसमें ऑयल का प्रयोग किया जाता है। ऑयल का प्रयोग कब्ज के लिए, एसिडिटी के लिए भी किया जाता है। पाचन शक्ति बढ़ाने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है और मत्स्य के लिए भी इस और अरंडी के ऑयल का प्रयोग किया जाता है। और इसकी जड़ का, अरंडी की जड़ का प्रयोग दर्द के लिए भी प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों, हम बात करें दमा सांस के लिए, तो आपको अरंडी का ऑयल लेना है। कितना लेना है? 200-250 ग्राम आप ले लें, या 100 ग्राम आप ले लें। और उसमें आपको अदरक जो रहता है उसका सूखा हुआ सौंठ, जिसको बोलते हैं सौंठ, आपको लेना है और उसको गरम कर लेना है। अरंडी के तेल को गरम करके सौंठ को उसको मिलाइए। मिलाने के बाद में उसको ठंडा होता ही कांच की बाटल में आप रख लें। 1-1 चम्मच सुबह खाली पेट लेना है और शाम को सोते समय लेना है। आप देखेंगे 8-10 दिन में आपका जो श्वास की जो समस्या है, दमा की जो समस्या है, वो एकदम बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और आपकी जो पाचन शक्ति कमज़ोर है, लीवर से संबंधित जो भी बीमारी है, छोटी आंत बड़ी आंत में जो परेशानी है, खाना पचता नहीं है, एसिडिटी बनती है, अपच रहती है, यह बहुत ही कारगर दवा है। इससे कई प्रकार की बीमारियां दूर होती हैं। यह प्राचीन काल से ही इसका प्रयोग किया जा रहा है, लेकिन ये धीरे धीरे लुप्त होती जा रही है। आजकल वापस इसी को, आयुर्वेदिक जड़ी बूटी को वापस नवीनीकरण किया गया है। वापस इसको औषधि के रूप में प्रयोग किया जा रहा है। पहले लोग जानते थे और उसको बीच में बंद कर दिया गया है, ये अंग्रेजी गोली दवाई खा खा के। लेकिन पहले हॉस्पिटल नहीं थे, तब इनका बहुत ही प्रयोग किया जाता था। जॉइंटिस पीलिया हो जाता था तो लोग गुड़ में मिला के एक पत्ता को लपेट के खिला देते थे सुबह खाली पेट।
3-4 दिन में ही जॉइंटिस ख़त्म हो जाता था। और हॉस्पिटल के चक्कर में बहुत से पैसे बर्बाद कर लेते हैं, फिर भी आराम नहीं मिलता है, लाभ नहीं होता है। इसीलिए अगर जिसको भी जॉइंटिस से पीलिया की शिकायत है, आंखें पीली पीली हो गई हो, पेशाब यूरिन पीला पीला आता हो, ऐसी स्थिति में अरंडी का पत्ते का जूस 2 चम्मच सुबह खाली पेट, 2 शाम को पीने से 4-5 दिन में ही आपका जॉइंटिस जो पीलिया की बीमारी वो समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों इसका कई रोगों में इसका प्रयोग किया जाता है और ये बहुत ही कारगर है। आप इसको आजमा कर देखें। इसका जड़ का प्रयोग भी आप करके देखें। जिसको जॉइंट्स पेन है, गठियावाद है, शरीर में कहीं भी दर्द है, आप इसका काढ़ा बनाकर पिए तो 8-10 दिन तक आप पी के देखें। इतना गुणकारी है कि धीरे धीरे आपका दर्द गायब होने लगेगा और पूरा पेड़ का ही इसमें बहुत ही अच्छा प्रयोग है और बहुत ही सुरक्षित है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और बहुत सी बीमारियों में इसका प्रयोग किया जाता है। लेकिन हम यही बात करेंगे अस्थमा रोगियों के लिए ही। इसका तेल और सौंठ मिला करके पेस्ट बना लें। सुबह खाली पेट 1 चम्मच, 1 या 2 चम्मच, और शाम को सोते समय 2 चम्मच, 1 या 2 चम्मच आप ले सकते हैं। 8-10 दिन के अंतराल में ही आपको बहुत ही ज़बरदस्त फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू, धन्यवाद। जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव।